हेलो गाइस, आज हम आ चुके हैं अपने न्यू ब्लॉग में। इस ब्लॉग में मैं आया हूँ कि एक घर है। इस घर में कहते हैं कि आत्माओं का साया है, एक भूत रहता है। तो उसी को मैं देखने आधी रात के अंधेरे में आए हैं इस वीडियो को बनाने के लिए। आइए हम देखते हैं क्या इसमें सच में है ये कुछ ऐसा भूत ऊत का साया, किया तो अफवाह उड़ गया है। आइए दिखाते हैं। आइए गाइस देखिए, ये देखिए, ये पूरा सुनसान जगह है। यहाँ पर कोई रातों में नहीं दिखता है। अगर आपको विश्वास नहीं है तो मैं कैमरामैन से बोलता हूँ, कैमरामैन थोड़ा दिखाइए। आज हमारे कैमरामैन ओम शर्मा हैं। ये हमारे बहुत करीबी मित्र हैं। ये देखिए रातों में कोई दिखाई नहीं दे रहा है आपको, कोई भी नहीं दिखाई दे रहा है। ये देखिए सीढ़ियाँ टूटी हुई हैं। आके ये देखिए, ये रूम देखिए, ये देखिए पूरी एकदम डरावनी रूम है। ये देखिए पूरा डरावना रूम है। ये देखिए, हेलो गाइस, देख रहे गाइस, देख रहे पूरा ये देखिए, ये सब क्या क्या है। इसमें अंदर आने से मुझे भी बहुत भय लग रहा है। और मैं क्या करूँ, लेकिन मैं आपके लिए आया हूँ। आपका सपोर्ट है मेरे ऊपर, आपके लिए मैं वीडियो बनाने आया हूँ। मैं ये जो है मैं इसको सच्चाई करके दिखाऊंगा। आइए चलिए बाहर दिखाते हैं। और दूसरा रूम इधर आइए, इधर आइए गाइस, ये देखिए यहाँ पे आए हम लोग। ये देखिए दूसरा रूम है। ये देखिए यहाँ पे ये रूम है। इस रूम पे लॉक है, तो हम लोग बाहर से ही दिखाएंगे इस रूम को। खिड़की बस खुला है। थोड़ा कैमरामैन ओम भाई थोड़ा अंदर का दिखाइए व्यू। ये देखिए पूरा अंधेरा है गाइस। ये देखिए हम लोग को अंदर तो जा नहीं सकते क्योंकि बहुत डरावना है। घर टूटा हुआ है, गिर भी सकता है। इसलिए आपको देख के तो लग ही रहा होगा कि कितने पुराने घर है। ये देखिए झाले वाले सब लग चुके हैं, कितनी गंदगी है। हेलो भाई देखिए, आइए हम लोग ऊपर चलते हैं सीढ़ी की तरफ। ये देखिए सीढ़ी पूरा टूट चुका है, पूरा टूट चुका है। हमें बहुत बचा के जाना है ऊपर, हमें बहुत डर लग रहा है ऊपर जाने में। लेकिन मैं आपके लिए आया हूँ, ये ब्लॉग में बना के जाऊँगा। मैं इस पर्दे फास्ट करके जाऊँगा। यहाँ पे सच में कुछ है, यहाँ पे बस अफवाह बढ़ाया जाता है। ये आइए देखिए, यहाँ देखिए कितने दूर दूर पे लाइटें जल रही है। यहाँ पे पूरा खाली जगह। ये देखिए ये छत देखिए, मुझे भी बहुत डर लग रहा है। ऐसा लग रहा है कुछ है यहाँ पे। ये देखिए जंगल है, ये घर के अंदर जंगल है। तो अंदर तो हम लोग जा नहीं सकते क्योंकि जगह नहीं है जाने का। मैं आया तो एक बार देख चुका हूँ, जगह नहीं है जाने का अंदर। इसलिए देखिए बाहर ही से देख लीजिए कितना जंगल है, क्या कितना डरावना घर है ये रूम में। देखिए गाइस, अभी तो अंदर जा नहीं सकते, कल सुबह हम लोग इसका रिव्यू दिखाएंगे। इसलिए अभी हम लोग ऊपर से ही दिखा रहे हैं। ये देखिए रूम पूरा टूट चुका है, अंदर जा नहीं सकते। पीछे भी जंगल है, देखिए हम लोग कितने बचा के जाइए। देखिए पीछे पूरा जंगल ही जंगल है, पूरा दिख ही रहा होगा आपको। ये देखिए ये रूम देखिए। अगली वीडियो में मैं नीचे जाके दिखाऊंगा, ये पूरा साबित करके दिखाऊंगा इसमें कुछ नहीं रहता है। पूरा मैं कॉन्फिडेंस के साथ बोलता हूँ इसमें कुछ नहीं, मैं जाके दिखाऊंगा। तो अभी तो जा नहीं सकता मैं क्योंकि काफ़ी अंधेरा हो चुका है। ऐसे अगर आपको ऐसे ही वीडियो देखने हैं, अगले भी ऐसे ही एक वीडियो में उसके अंदर भी जाकर देखिए, उसके अंदर भी कुछ बोलते हैं। तो आइए गाइस, इधर आइए, इधर दिखाता हूँ मैं जो बोला था कि अगले रूम है, इस रूम में भी जाके दिखाएंगे। ऐसे बहुत सारे आपको वीडियो दिखाएंगे। ये देखिए यहाँ पे एक नीम का पेड़ है। ये देखिए नीचे कुआं है। गाय देखिए सब पूरा टूट चुका है, छत भी टूट चुका है। लेकिन हम लोग कैसे यार नीचे जा रहे, देख रहे, वीडियो बना रहे, हम ही लोग को पता है। पूरा डर चुके हैं हम लोग, ये वीडियो बना, छत टूट चुका है। हम लोग क्या करेंगे, देखिए इधर भी छत टूटा है, पूरा छत ही टूट चुका है। अभी हम लोग नीचे इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि काफ़ी अंधेरा हो रहा है, काफ़ी अंधेरा हो चुका है। बहुत दूर दूर लाइटें जल रही हैं, सॉन्ग चले, आपको म्यूजिक आवाज़ आए। वहाँ पे पार्टी है क्योंकि ये देखिए जो छत पूरी की पूरी टूट चुकी है। देखिए नीचे भी दिखाइए, नीचे भी देखिए पूरा टूटा उटा है। ऊपर भी दिखाइए पूरा टूट चुका है। मैं क्या करूँ गाइस, मैं आपके लिए, लेकिन यहाँ पे आया हूँ, आपके लिए वीडियो बनाने के लिए आया हूँ। आपको सच्चाई, नीचे कुआं है उसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आज के लिए बस इतना ही, कुआं दे सीढ़ी टूट चुका है। आइए हम आपको